बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक स्विफ्ट गाड़ी पर है। इस गाड़ी के अंदर जनाब एक आवाज़ आ रही थी कुछ दिन पहले, तो भाई ने वो आवाज़ इग्नोर कर दी। अब चलते चलते जो है वो आवाज़ इतनी ज़्यादा हो गई है कि नाकाबिले बर्दाश्त है और गाड़ी जो है वो भारी है, रुकने को कर रही है। पहले वो आवाज़ सुन लें, बाकी के मसले में बाद में बताता हूँ। तो ये आवाज़ सुने जनाब, इस तरीके की आवाज़ है, ठीक है जी। ये वाली जो जनाब आवाज़ थी ये गाड़ी में से बहुत ज़्यादा आना शुरू हो गई। अब भाई चेक करवाने आए हैं तो जनाब इसकी कंडीशन चेक करें कि इसके बेल्ट जो हैं वो भी ख़राब हो चुके हुए हैं। ये सामने देखें, ठीक है जी। एक जो है वो बेल्ट का पीस साथ साथ टूटा हुआ घूम रहा है जनरेटर के ऊपर, और AC का जो बेल्ट है उसकी भी एक झरी जो है वो घूम के उल्टी हुई हुई है, यानी कि वो पुली के ऊपर चढ़ चुकी हुई है, ठीक है जी। तो ये कुछ दिन पहले आवाज़ आई थी, भाई ने जनाब इग्नोर कर दिया कि कोई बात नहीं, आवाज़ ठीक है। उसके साथ ये देखें, ये साथ ना आपको एक पारा सा घिसाव किसी सिल्वर के पार्ट का जो है वो भी नज़र आ रहा है। ये साइडों पर जो है फाउंडेशन के ऊपर भी पड़ा हुआ है, साइडों पर जो है वो गाड़ी में आपको ज़रा खोल के दिखाता हूँ कि इसकी कौन सी चीज़ ख़राब है। अच्छा, ये हमने फाउंडेशन इसका खोल दिया है। वो सामने देखें बेल्ट की जो है वो एक झरी टूटी हुई है, नीचे कटी हुई पड़ी हुई है। उसके बाद वाटर पंप के ऊपर एक झरी नहीं है, और ये देखें ये सिल्वर के पार्ट जो आपको घिसे हुए नज़र आ रहे होंगे, कटे हुए किसी चीज़ के जो हैं, ठीक है जी। गाड़ी को जो है वो मुकम्मल खोल के मैं आपको बताता हूँ कि इसकी कौन सी चीज़ ख़राब है और उससे नुकसान क्या क्या हुआ है, क्या हो सकता है मज़ीद। तो गाड़ी जो है ये देखें जनाब, हमने खोली है। इसका अंदर से वाटर पंप जो है ये देखें, ये आवाज़ सुनाई दे रही है जी। ये इसका वाटर पंप ख़राब निकला है, और इसका जो है वो बैरिंग बिल्कुल टूट चुका हुआ था, और इतना ये वाटर पंप ख़राब हो चुका हुआ था जनाब। ये देखें इसकी सील जल चुकी हुई है, इसकी शाफट टेढ़ी चल चल के, और शाफट ये देखें, ठीक है जी। ये कितनी मतलब कि इसके अंदर से आवाज़ आती है, और ये इतना टेढ़ा चल रहा था। अब इसकी जो है वो शाफट और बैरिंग के इसके अंदर से ये देखें, इसके इम्पेलर ने इसका सिल्वर अंदर वाला हाउसिंग इसकी काट दी हुई है, ठीक है जी। ये टेढ़ा, ये वाली शाफट टेढ़ी चल चल के ना, और इसके टेढ़ा चलने की वजह से ही जो है इसकी पुली टेढ़ी चलती थी, और जब पुली टेढ़ी चलती थी तो इसका बेल्ट जो है पुली टेढ़ी चलने की वजह से ये बेल्ट जो है वो कट गया, ठीक है जी। पीस ऐसे अलहदा हो गए। और जो AC का बेल्ट था वो तो खैर वैसे भी इसके अंदर ये देखें क्रैक्स आए हुए हैं, मतलब कि बेल्ट की लाइफ पूरी हो चुकी हुई थी, तो बेल्ट इस वजह से जो है वो तब्दील होने वाले थे। ये वाला बेल्ट देखें, ये बिल्कुल फारिग हो चुका है, और जो था इसका वाटर पंप का और जनरेटर का, वो पुली टेढ़ी चलने की वजह से जो है वो ख़राब हो गया। अब ये पुली टेढ़ी चलने की वजह से जनाब एक और भी जो है वो इस गाड़ी के अंदर मसला आया था। मसला ये है कि जनाब शाफट टेढ़ी चली तो इसमें से ये तकरीबन 2.5 से 3 लीटर कूलेंट भी कम हो गया, जो कि भाई को पता ही नहीं चला गाड़ी वाले को, ठीक है जी। वो जब हमने बाद में कूलेंट पूरा किया तो उन्हें पता चला कि हाँ यार वाकई, क्योंकि हमने कूलेंट जो है वो सेव कर लिया था, पहले निकाल लिया था, और जब डाला तो उसके बाद 2.5 से 3 लीटर मज़ीद पड़ गया था। तो खैर नया सामान जो है वो सारा फ़िट करते हैं, और फिट करने के बाद जो है वो गाड़ी चेक करते हैं। अच्छा, एक चीज़ और हुई थी कि पुली टेढ़ी चलने की वजह से जो है जनाब इसकी जो टाइमिंग प्लेट थी वो भी एक जगह से काफ़ी रगड़ चुकी हुई थी। जो आपको नज़र आया था ना कि एक तो ये वाला सिल्वर कटा हुआ है, एक बाहर आपको दिखाया था, कोई बाहर वाली साइड पे फाउंडेशन वगैरह के ऊपर इसके ज़र्रात गिरे हुए थे, वो इसकी टाइमिंग प्लेट जो है वो रगड़ चुकी हुई थी। अगर खुदा ना खास्ता वो इतनी कट जाती कि उसके अंदर तक चला जाता जो है वो पुली की साइड, तो जनाब उसका इंजन ऑयल भी लीक हो जाना था और गाड़ी का इंजन जो है वो सीज हो सकता था। लेकिन खैर वो टाइमिंग प्लेट बिल्कुल कट नहीं गई, थोड़ी सी ऐसे रगड़ हुई थी, तो उसके ऊपर जो है वो हमने मैजिक की एक लेयर लगा दी है, वो खुश्क होकर जो है वो काम वहीं का वहीं रुक जाएगा। बाकी चीज़ें जो है वो सारी चेंज करते हैं, और चेंज करके जो है वो बाद में आपको जो है वो साउंड चेक करवाता हूँ। इसलिए जब भी कभी थोड़ी बहुत आवाज़ आए तो अपनी गाड़ी चेक ज़रूर करवाया करें टेक्नीशियन को। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी फिट हो चुकी हुई है जनाब। तो गाड़ी को स्टार्ट करके जनाब ये आपको चेक करवाते हैं, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी किस्म की जो है वो एक्स्ट्रा आवाज़ गाड़ी में से नहीं आ रही, बिल्कुल गाड़ी स्मूथ हो चुकी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।